अभी एक केबल डालने को शुरुआत कर रहा हूँ। केबल काट लेते हैं इसके लिए कि प्रॉपर केबल जाए। ठीक है, इसके लिए ऐसा केबल डालते हैं। फायर अलार्म का केबलिंग है, बॉक्स लगाया हुआ है, बॉक्स लगाया हुआ पहले से अलार्म का। ये अभी 7th फ्लोर पे नीचे केबल पहुंच गया है। अभी इसको ऐसा गांठ मार देंगे ताकि केबल नीचे ना जाए। ठीक है, अभी चलेंगे 6th फ्लोर पे केबल लेके। इधर दिखाओ भाई। अभी ये आ गया 6th फ्लोर पे केबल। ठीक है, ये ऐसा 2 लूपिंग रहता है अलार्म सिस्टम का है। इसको यहाँ से गांठ मार देंगे ताकि केबल नीचे ना जाए, और इसको भी ऊपर वाले को कि कोई खींचे ऊंचे तो ऊपर ना जाए। बाद में कनेक्शन के टाइम पे इसको खोल देते हैं।